किसी शख्स का नाम पूछकर उसे कत्ल करते हो, ऐसे लोग इंसान कहलाने के लायक नहीं हैं, शायद जानवर कहलाने के लायक भी नहीं। पहलगाम में कुछ दरिंदा सिफत इंसानों ने इंसानियत को शर्मसार कर दिया। निहत्थे घूमने आए लोगों पर गोलियों की बरसात कर दी। ये जुल्म की इंतहा है। और ऐसे शख्स और ऐसे लोग जो इस तरह की हरकतें करते हैं वो इंसान नहीं हो सकते, शायद दरिंदे भी नहीं हो सकते। इस तरह की बर्बरियत, इस तरह का जुल्म दरिंदे भी शायद न करते हूं। और जंगलों का जहां पर राज होता है, जहां इंसान नहीं बसते हैं, शायद वहां जंगली जानवर भी ये सब कुछ करते होंगे जो हमने कल देखा। और ये दरिंदों ने नहीं किया, ये जंगली जानवरों ने नहीं किया, बल्कि ये इंसानों ने किया है। और शायद ये सोचकर कि ये सब करके हम जन्नत चले जाएंगे, शायद ये सोचकर कि निहत्थे लोगों को, वो लोग जो अपनी फैमिलीज के साथ, अपनी बीवी बच्चों के साथ चंद दिनों के लिए घूमने आए हैं इस मसरूफ तरीन जिंदगी में, कोई नौकरी कर रहा है, कोई बिजनेस कर रहा है, कोई छोटा मोटा कारोबार कर रहा है, इस मसरूफ जिंदगी में से चंद पल, चंद घंटे, चंद दिन चुराकर लोग ये सोचते हैं कि चलिए कहीं चलते हैं, थोड़े दिन के लिए घूमकर, अपनी फैमिली के साथ घूमकर, अपनी फैमिली को वक्त देकर हम लोग फिर वापस उसी दुनिया में लौट आएंगे जो मसरूफ तरीन दुनिया है। लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। और पहलगाम में घूमने वाले लोग जो सिर्फ लुत्फ उठाने के लिए कश्मीर आए थे, जो ये सोचकर कश्मीर आए होंगे कि कश्मीरियत बाकी है, कश्मीरियत जिंदा है, और इस वक्त पूरा जम्मू कश्मीर सोग में डूबा हुआ है, गम में डूबा हुआ है, उन लोगों के सोग में, उन लोगों के गम में जो अपने बीवी बच्चों के साथ घूमने के लिए आए थे, कश्मीर के खूबसूरत मनाजिर को अपनी यादों में बसाने के लिए आए थे, कश्मीर की खूबसूरती को अपने कैमरों में कैद करने के लिए आए थे। लेकिन वो आए, वापस नहीं जा पाए। ये दर्द हम सबका साझा दर्द है। वो वीडियोस जो हमारे पास हैं, वो तस्वीरें जो हमारे पास हैं, वो वीडियोस हम देख भी नहीं पा रहे हैं। उन तस्वीरों में जो दर्द झलकता है, वो दर्द कभी आप महसूस करिएगा, कभी सोचिएगा। खास तौर से वो लोग जो आंखों पर पट्टी बांधे हुए हैं, खास तौर से वो लोग जो इंसान कहलाने के लायक नहीं हैं, जिन्होंने ये बर्बरियत की है, जिन्होंने ये जुल्म किया है, वो लोग कभी आंखें बंद करके सोचिएगा। और ये जो तस्वीर है, ये सारी जिंदगी हमें ये एहसास दिलाती रहेगी कि जम्मू और कश्मीर में हमारे कुछ मेहमान आए थे, हम उन मेहमानों की हिफाजत नहीं कर सके, हम उन मेहमानों की रक्षा नहीं कर सके। वो मेहमान जो खुशियां बांटने आए थे, वो मेहमान जो चंद दिनों के लिए आए थे, उन मेहमानों की हिफाजत हम सब नहीं कर पाए। पूरा जम्मू कश्मीर सोग में डूबा हुआ है। पूरा जम्मू कश्मीर शर्मिंदा है कि हमारे मेहमान आए थे, हम अपने मेहमानों की हिफाजत नहीं कर सके, हम मेहमान नवाजी नहीं कर सके, हम हिफाजत में भी नाकाम हुए, हम मेहमान नवाजी में भी नाकाम हुए। एक तरफ हमें यह सिखाया जाता है, बताया जाता है कि एक शख्स का कत्ल इंसानियत का कत्ल है, तो फिर इन लोगों के जहनों में ये जुमला घर क्यों नहीं कर जाता है कि एक शख्स का कत्ल अगर इंसानियत का कत्ल है, सारी इंसानियत का कत्ल है, तो कल जो आपने लहू बहाया, कल जो तुम लोगों ने इतना जुल्म किया, कल जो इतने लोगों को खून में नहला दिया, तुमने कितनी इंसानियत का कत्ल किया, तुमने कितने लोगों का कत्ल किया, तुमने क्या कुछ किया और क्या कुछ विरसे में छोड़ के जा रहे हो। ये जो तुम लोगों ने खून की होली खेली है, शायद तुम्हें ये लगा हो कि ये सब करने से हम पता नहीं कहां पहुंच जाएंगे, लेकिन जान लेकर, किसी को खून में नहलाकर, किसी को मारकर आप किसी बड़ी जगह तो कम से कम नहीं पहुंच सकते, और उन जगहों पर तो कतन भी नहीं जिन जगहों को हासिल करने के लिए ये खून बहाते हो, खून की होली खेलते हो और किसी शख्स का नाम पूछकर उसे कत्ल करते हो।
ایسے لوگ انسان کہلانے کے لائق نہیں ہیں، شاید جانور کہلانے کے لائق بھی نہیں۔